गाइज़ ये देखें ये कितना खूबसूरत पपी है और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का पपी है। लेकिन गाइज़ ये बहुत ज़्यादा डरा हुआ भी है और ये खाने में थोड़ा हिचकिचा रहा है। गाइज़ अगर आपको इस तरह के पपीज़ पालने का शौक़ है तो ज़रूर पालिएगा, क्योंकि ये बड़े होकर आपके वफ़ादार निकल सकते हैं। गाइज़ इस तरह के पपीज़ को बहुत ज़्यादा प्यार करें और इनका ख़्याल रखें। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा।